गुड मॉर्निंग डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लर्निंग ब्राइटली में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त और होस्ट मिस्टर हसीजा आपका स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए डे 9 आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं अपने प्रभु का नाम लूंगा। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। ओके डियर फ्रेंड्स, आज की कैटेगरी है डिसीजेस। हम दो कैटेगरी कर चुके हैं द यूज ऑफ हैजव में। एक मिनट, सॉरी, कैमरा हिल गया था। द यूज ऑफ हैजर में हम दो कैटेगरी कर चुके हैं, द यूज ऑफ पोजेशंस एंड डिजीज, सॉरी फीचर्स। आज हम करेंगे डिजीज का यूज। डिजीज का मतलब होता है रोगों के लिए। अगर किसी को कोई प्रॉब्लम होती है फिजिकली या कोई बीमारी होती है तो हम इसका यूज करते हैं हैजव में। तो डियर फ्रेंड्स, हैजव आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आगे वर्ब्स में भी काम आएगा। ठीक है, जैसे कि आप सबसे पहले क्या लिखेंगे, सब्जेक्ट हैजव ऑब्जेक्ट। ये आपको पता है। सबसे पहले हैज़ लगेगा आपका ही शी इट एनी नेम और सिंगुलर के साथ, और हैव लगेगा आपका आई यू वी दे और प्लूरल के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आई हैव फीवर, शी हैज़ कफ एंड कोल्ड। कफ एंड कोल्ड का मतलब खांसी जुकाम। ठीक है, मैं अंडरलाइन कर देता हूं। कफ का मतलब फीवर, सॉरी फीवर का मतलब बुखार, कफ और कोल्ड का मतलब खांसी और जुकाम। ही हैज़ हेडिक, हेडिक का मतलब सिर दर्द। ही हैज़ पेन इन हिज हेड। डियर फ्रेंड्स, इसको भी आप लिख सकते हैं जैसे कि ही हैज हेडिक, शॉर्ट फॉर्म होती है ये, और इसे बोलते हैं दूसरे तरीके से ही हैज पेन इन हिज हेड। अगर किसी फीमेल या लड़की के सर में दर्द है तो हम क्या लिखेंगे, शी हैज पेन इन हर हेड। ठीक है। आई हैव स्टमक एक, इसका मतलब मेरे पेट में दर्द है। इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं, आई हैव पेन इन माई स्टमक। शी हैज पेन इन हर टूथ। अगर एक दांत में दर्द है तो टूथ, ज्यादा दांतों में दर्द है टीथ। शी हैज toothache या शी हैज teethache। राम हैज पेन इन हिज बॉडी। राम के पूरे शरीर में दर्द है, या इसे शॉर्ट में लिखेंगे राम हैज बॉडी एक। एक बार फिर से मैं रिपीट करता हूं डियर फ्रेंड्स, मैं लिख देता हूं आपके लिए। फीवर को कहते हैं बुखार, कफ का मतलब होता है खांसी, कोल्ड का मतलब होता है जुकाम, हेड का मतलब होता है सिर दर्द, पेन का मतलब भी दर्द ही होता है, स्टमक एक का मतलब पेट दर्द, टूथ एक का मतलब दांत दर्द, बॉडी एक का मतलब पूरे शरीर में दर्द। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए आगे चलते हैं। दे हैव पेन इन दियर लेग्स, उनकी टांगों में दर्द है। दे हैव लेग एक, शॉर्ट में क्या कहेंगे, लेग एक। वी हैव पेन इन हैंड्स, तो इसके लिए हैंड एक नहीं बोलेंगे, अच्छा नहीं लगता, वैसे बोल सकते हैं। नेक्स्ट मैंने लिखा ही नहीं है तभी ये, यू हैव पेन इन योर आईज, तुम्हारी आंखों में दर्द है। तो डियर फ्रेंड्स, यहां पर आप सर दर्द के लिए शॉर्ट फॉर्म में हेडेक यूज कर सकते हैं, पेट दर्द के लिए स्टमक एक, दांत दर्द के लिए टूथ एक, शरीर में दर्द के लिए बॉडी एक। या सिंपली अगर आप यूज करना चाहते हैं, ही हैज पेन इन हिज हेड, शी हैज पेन इन हर हेड, आई हैव पेन इन माई स्टमक, शी हैज पेन इन हर टूथ, या शी हैज पेन इन हर टीथ, लाइक दिस। राम हैज पेन इन हिज बॉडी। नेक्स्ट चलिए आगे बढ़ते हैं नेगेटिव कैटेगरी की तरफ। नेगेटिव कैटेगरी की तरफ, सब्जेक्ट डू डज नॉट हैव ऑब्जेक्ट। आई डू नॉट हैव पेन इन माई हेड, शॉर्ट में आई डोंट हैव हेडेक। शी डज नॉट हैव पेन इन हर स्टमक, शी डजंट हैव स्टमक एक। ही डज नॉट हैव एनी प्रॉब्लम, अगर किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है तो ये यूज करते हैं सेंटेंस, ही डज नॉट हैव एनी प्रॉब्लम, ही डजंट हैव एनी प्रॉब्लम,
शी डज नॉट हैव वॉमिटिंग प्रॉब्लम, यानी कि उल्टी आना, इसे बोलते हैं उल्टी आना। शी डजंट हैव वॉमिटिंग प्रॉब्लम। ओके दोस्तों, जैसे कि आपको अभी तक क्लियर हो गया होगा अच्छे से अब तक कि यूज ऑफ हैज हैव कहाँ कहाँ यूज किए हैं। पोजेशंस में बार बार रिपीट कर रहा हूँ और बता रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो। पोजेशंस, फीचर्स और डिसीज। अब हम इसकी इंटरोगेटिव कैटेगरी करते हैं डिजीज की। डू डज आएगा सबसे पहले, फिर सब्जेक्ट, फिर हैव, फिर ऑब्जेक्ट। डू यू हैव एनी प्रॉब्लम, अगर हम किसी से पूछते हैं कि आपको कोई प्रॉब्लम है, या व्हाट प्रॉब्लम डू यू हैव, आपको क्या प्रॉब्लम है। या फिर डू यू हैव फीवर, क्या आपको बुखार है। डू यू हैव कफ एंड कोल्ड, क्या आपको खांसी या जुकाम है। डज शी, ये फीमेल कैटेगरी के लिए, या डज ही, ये मेल कैटेगरी के लिए। डज शी या डज ही हैव बाल्डनेस प्रॉब्लम। बाल्डनेस का मतलब होता है गंजापन, जिसमें बाल झड़ते हैं। डज ही या डज शी हैव कैंसर, कैंसर भी एक बीमारी का नाम है। डज ही या डज शी हैव अस्थमा। डू दे हैव फ्रैक्चर, जैसे हड्डी टूट जाती है, हड्डी का टूटना। हड्डी का टूटना। डज ही हैव स्टमक एक, शॉर्ट फॉर्म में मैंने आपको बताया था, जैसे डज ही हैव पेन इन हिज स्टमक, हम शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलेंगे, डज ही हैव स्टमक एक। डज शी हैव हेडेक, या डज शी हैव पेन इन हर हेड। डू यू हैव पेन इन योर बॉडी, डू यू हैव बॉडी एक। चलिए दोस्तों, प्रैक्टिस सेशन करते हैं ताकि आपको सिंपल, नेगेटिव और इंटरोगेटिव सेंटेंसेस अच्छे से क्लियर हो। लाइक दिस, डू यू हैव एनी प्रॉब्लम, यस आई हैव सम प्रॉब्लम। या आप नेगेटिव भी बोल सकते हैं, जो मैंने लिखा है अभी बताता हूँ। या अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप उसे ऐसे भी बता सकते हैं, जैसे कि बुखार या खांसी जुकाम। यस आई हैव फीवर, आई हैव कफ एंड कोल्ड, लाइक दिस। अभी हमने सिंपल इंटरोगेटिव किए हैं, सिंपल किए, नेगेटिव किए, इंटरोगेटिव किए। ये दोबारा से रिपीटेड है ताकि आपके अच्छे से प्रैक्टिस हो। बस आप इसे बार बार ध्यान से सुने, समझे और आदत डालें इसे बोलने की अपने डे टू डे लाइफ में। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपको इंग्लिश नहीं आती, फर्क इससे पड़ता है कि अगर आपको समझ आती है और आप बोल भी सकते हो, और अगर आप बोलते नहीं है तो आदत तो डालनी पड़ेगी। लेट्स मूव। डज ही और डज शी हैव पेन इन हिज, अगर लड़का है तो हिज, लड़की है तो हर लेग। इसका मतलब क्या, उसके पैर में दर्द है। अगर आपका आंसर पॉजिटिव है, यस ही या शी हैज पेन इन हिज, लड़के के लिए हिज, लड़की के लिए हर लेग। ये नेगेटिव, नो ही या शी डज नॉट हैव पेन इन हिज और हर लेग। नो शी या सॉरी ही या शी डजंट हैव पेन इन हिज और हर लेग। ये मैंने आपके दोनों सेंटेंसेस बता दिए, बॉय या गर्ल के, मेल या फीमेल के हो तो आप ऐसे बता सकते हैं या ऐसे पूछ सकते हैं। डू यू हैव इन्फेक्शन, सॉरी डू दे हैव इन्फेक्शन, क्या उन्हें इन्फेक्शन है। यस दे हैव इन्फेक्शन, हाँ उन्हें इन्फेक्शन है। नो दे डू नॉट हैव इन्फेक्शन, उन्हें कोई इन्फेक्शन नहीं है, एनी इन्फेक्शन। या फिर नेगेटिव में, नो दे डोंट हैव एनी इन्फेक्शन। नेक्स्ट, डू यू हैव टेंशन, अक्सर हम पूछते हैं क्या यार कोई टेंशन तो नहीं है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। अगर होती है तो आप बता देते हो, यस आई हैव टेंशन, मुझे टेंशन है। या नो आई डोंट हैव एनी टेंशन, या नो आई डोंट हैव, यहां पे क्या है, आई डू नॉट हैव, आई डोंट हैव। डज पापा हैज फीवर, क्या पापा को बुखार है। यस पापा हैज फीवर। नो पापा डज नॉट हैव फीवर। या नेगेटिव में दूसरा सेंटेंस, नो पापा डजंट हैव फीवर। नेक्स्ट, डज ममा, कई जने मम्मी को मम्मा बोलते हैं, जैसे मैं भी मम्मा बोल देता हूं। डज मम्मा या मम्मी हैज कफ एंड कोल्ड, यस मम्मा या मम्मी हैज कफ एंड कोल्ड। नो मम्मा या मम्मी डज नॉट हैव कफ एंड कोल्ड। नो मम्मा या मम्मी डजंट हैव कफ एंड कोल्ड। डू यू हैव डायबिटीज, डायबिटीज मतलब शुगर प्रॉब्लम, मधुमेह कहते हैं इसे हिंदी में। यस आई हैव डायबिटीज, अगर आपको है तो आप ऐसे बोलेंगे, यस आई हैव डायबिटीज।
या शुगर प्रॉब्लम? नो, आई डू नॉट हैव डायबिटीज और शुगर प्रॉब्लम. नो, आई डोंट हैव डायबिटीज और शुगर प्रॉब्लम. डियर फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही. आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी है. और सॉरी फॉर द डिस्टर्बेंस. अगर आपको आसपास जैसे कुत्ते भौंकते हैं तो उसके लिए क्षमा चाहूँगा. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि आपको मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहें. टिल देन, गुड बाय, थैंक यू सो मच एंड हैव ए नाइस डे.